एक बिल्ली रसोई में केक देखती है और बिना सोचे समझे उसे खाने लगती है, लेकिन कमेंट छिपकली छिपी होती है। बिल्ली के साथ साथ छिपकली भी उसके पेट में चली जाती है। थोड़ी देर बाद बिल्ली के पेट में दर्द होने लगता है और छिपकलियां बिल्ली का पेट फाड़कर बाहर निकलने लगती हैं। यह देखकर पास में बैठा तोता डर जाता है और तुरंत उड़कर कछुए के पास जाता है। तोता पूरी बात कछुए को बताता है। कछुआ तोते को एक जड़ी बूटी की दवाई देता है। तोता वापस जाकर वह दवाई बिल्ली के पेट पर लगाता है। कुछ ही देर में बिल्ली ठीक हो जाती है। बिल्ली के ठीक होने पर तोता भावुक होकर रोने लगता है और कहता है, तुमने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।